तो हे दोस्तों, कैसे सभी। आज हम बात करने वाले टॉप 5 बर्ड पोकेमोन। तो जैसे कि 2 मंथ हो गए मैंने कोई भी वीडियो नहीं बनाया क्योंकि मेरे एग्ज़ाम्स थे। तो आज मैं वीडियो बना रहा हूँ टॉप 5 बर्ड पोकेमोन के ऊपर। तो हंसते हंसते बिना देर के भी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नंबर 5 जो पोकेमोन आने वाला है वो है ज़ैप्डोस। हाँ गाइस, ज़ैप्डोस पे एक बर्ड है और ज़ैप्डोस की एक खासियत है क्योंकि एक लेजेंडरी पोकेमोन है। तो अगर हम बात करते हैं कि इलेक्ट्रिक और एक फ्लाइंग टाइप है और इसके पंजे का धार बहुत ज़्यादा शार्प होता है और इसका अटैक सिर्फ 4 है। अटैक, डिफेंस, स्टैमिना इसके बहुत ज़्यादा हाई स्ट्रेंथ है। तो ये ऊपर तक उड़ सकता है 185 फीट्स तक। तो इसके बात करते हैं कि कोई भी वर्ल्ड में पोकेमोन ज़ैप्डोस को नहीं पकड़ तक कोई नहीं पकड़ पाया। नंबर 4 बात करते हैं सबसे ज़्यादा ब्यूटीफुल दिखने वाला आर्चक खुनो। आर्चक खुनो एक आइस और एक फ्लाइंग पोकेमोन है। बाहर आवाज़ आ रहा था, आई एम सो सॉरी साइड वे। आर्टिकुनो एक तो ये आर्टिकुनो जो है ये बहुत ज़्यादा सुंदर भी दिखता है। अगर अपने पंख फैला दे तो ये बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल भी दिखता है। और इसका असली इसका है डिफेंस, क्योंकि ये स्टैमिना ने के लिए डिफेंस है। और एक बार ऐश की जाजर ने एक आर्टिकुनो को हराया भी था जब वो एक बैटल फ्रंटियर में था। देखिए, ये है उसका जिप मास्टर और ये है आर्टिकुनो। तो आर्टिकुनो का हाँ उड़ सकता है टोटल 285 फीट्स तक ऊपर उड़ सकता है आर्टिकुनो। और ये बहुत तेज़ हवा से भी तेज़ उड़ सकता है। तो मैं बात करते हैं नंबर 3। अगले पोकेमोन की तरफ जाने से पहले कि ये देख लिए कौन सा पोकेमोन, वो है मोल्ट्रिस। हाँ वैसे कि मोल्ट्रिस भी एक फ्लाइंग और एक फायर टाइप पोकेमोन है और ये भी एक बर्ड और एक लेजेंड है। तो ऐश ने कम से कम कितना बार मोल्ट्रिस को देखा है, किसी हराने की बहुत कोशिश की है। तो मोल्ट्रिस का है सिर्फ और सिर्फ इसका डिफेंस है। तो अभी मोल्ट्रिस उड़ सकता है टोटल 290 फीट्स ऊपर। तो मोल्ट्रिस का है सिर्फ डिफेंस है। तो अभी बात करते हैं नंबर 2 में आता है सबसे ज़्यादा अच्छा पोकेमोन लूगिया। लूगिया एक वाटर टाइप है और फ्लाइंग। आप सोच रहे हैं कि क्योंकि ये तो पानी में रहता है, क्योंकि पानी में रहता है और इसकी एक अच्छी खासियत है कि इसके विंग्स भी है और इसका एक स्टैमिना और डिफेंस अटैक कोई भी इसका कमज़ोर नहीं, क्योंकि चारों को चारों एक में है। और एक बार रेड ने से पकड़ने की कोशिश की तो अभी चांदनी रात में। और ऐश ने कितना बार लुगिया को देखा, इसके साथ बातें कर, इसके ऊपर सवार किया। और एक बार हुपा द मैजिक रिंग्स की मूवी में उसके ऊपर बैठ के उसके साथ बात करके उसने बहुत हेल्प भी किया था। और इसका ये असल में ऊपर उड़ सकता है 290 फीट्स ऊपर तक ये उड़ सकता है, चाहे तो इससे भी ऊपर भी उड़ सकता है। तो हम बात करते हैं अगले पोकेमोन की, वो है नंबर 1 आ रहा है हो, क्योंकि हो तो एक असल में एक बर्ड है और इसके अंदर इंडिया का फ्लैग की कलर भी है। और ऐश ने उसे कितना बार देखा, इसके फर्स्ट एपिसोड में ही इसे ऐश ने उसे देखा था और हर एक रीजन में ऐश ने हो को ज़रूर देखा है, लेकिन पकड़ने की कोशिश बिल्कुल नहीं की है। एक बार हो ने खुद ऐश के साथ बात किया भी था। तो हो एक बहुत ज़्यादा लेजेंडरी, डेंजर नहीं, कोई भी अच्छा पोकेमोन है और ये उड़ सकता है 400 फीट्स तक। तो आज की वीडियो में बस इतना ही गाइस। तो अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय। और इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों को शेयर करना, तो अगले सब्सक्राइब भी कर देना। लेट्स बाय गाइस।